सो गुड आफ्टरनून एवरीवन। इसमें शायद लास्ट वाला लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था ना, वी वर डिस्कसिंग दी नॉन फेरस मटेरियल्स, है ना। ये नॉन फेरस मटेरियल हम लोग डिस्कस कर रहे थे एंड टिल नाउ वी हैव डिस्कस अबाउट द एल्युमिनियम एंड इट्स अलॉयज, दैट इज वाई अलॉय, ड्यूटेरियम एंड हिंडेलियम, दीज वर सम अलॉयज ऑफ एल्युमिनियम। एंड देन द बेसिक ओर, what is the ore of aluminium, name the ore, bauxite hai na, bauxite was the commercially available ore from which aluminium is extracted, and after that we discussed the next non ferrous material, that is copper, which is the second most commonly used non-ferrous material, and the basic ores of it are cuprite, copper pyrite, copper glands. These are the commonly commercially available ores of the copper. So I think these things we have discussed in the previous lecture. It is good reddish brown in color, and then good conductor of electricity, and it is generally used for making the coins, electric cables, utensils, manufacturing of brasses and bronze alloys. So I think we have discussed the properties and applications of copper. Moving to the next, the important properties of copper, I think we have discussed this one also. Melting point 1083 degree centigrade and boiling point is 2300 degree centigrade, and gives green coating when grouting comes when it comes in contact with the moisture, and it is generally have good corrosion resistance in most of the cases. Most of the non ferrous materials have good corrosion resistance, whether it is aluminium, whether it is copper or tin, etc. So this is one of the most important properties of non ferrous materials, that's why we generally use this one. Moving to the next in the series, that is it has high electrical and thermal conductivity. So due to this high electrical and thermal conductivity, generally the base of utensils are made of copper. Okay, you know, so the base of the most of the utensils, ज्यादातर जो बर्तन होते हैं उनका बेस जो होता है वो कॉपर का हम लोग बनाते हैं, एंड ऑल्सो सम इलेक्ट्रिकल वायर्स, मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रिकल वायर ऑफ हाई परफॉर्मेंस आर जनरली मेड ऑफ कॉपर. मोस्ट इलेक्ट्रिक वायर्स आर जनरली मेड ऑफ कॉपर. वाई? बिकॉज इट हैज हाई थर्मल कंडक्टिविटी, इट कैन just conduct the electricity in very effective way. And so this is what we have basically studied, the copper properties of copper applications. And now moving to the basic alloys of the copper. So most commonly used alloy of copper are brass and bronze. Brass and bronze are the two most commonly used alloys of the copper. And brass is nothing but it is an alloy of copper and zinc. Whenever I am adding the copper and zinc in the copper, then we will be forming the brass. And again, brass is again classified low brass, red brass, and so on. And bronze is the second most commonly used copper alloy, which is the alloy of copper and tin. So whenever copper is added, tin is added in the copper, then we will be getting ब्रॉन्ज. ओके, इन जनरल वी जनरली कॉल इट एज कांसा. जो आपका ब्रॉन्ज होता है उसको हिंदी में अगर बात करें तो कांसा होता है, और ब्रास जो होता है वो आपकी पीतल होती है ना. पीतल का फॉर्म होती है, आपको याद रखना है, ये कई बार कई एग्जाम्स में पूछा गया है. सो व्हेन डू वी ऑब्टेन ब्रास? ब्रास इज ऑब्टेन व्हेन जिंक इज एडेड इन टू द कॉपर. सो ब्रास इज एन अलॉय. यू हैव टू आंसर पॉइंट टू पॉइंट, ऑब्वियसली नो डाउट, बट इन दिस case we have written in the paragraph format, but you have to write in your answer sheet in the form of point to point. So first point, brass, it is an alloy of copper and zinc. First point.
and generally it contains, remember the percentage of copper, 60 to 90% copper and 10 to 40% zinc. This question was asked in the cases. So 40% zinc and maximum 60% copper. This is the percentage maximum. Very, it is varying in the percentage. So copper percentage 60 to 90% while zinc is varying from 10% to 40%. And it is the most widely used copper alloy. Next point, it is to be rolled into the sheet. We can change into the sheet by we can drawn the brass into the wires and we can cast into the molds. And it is can be easily fabricated by the various processes of chromium and spinning processes. So these are the basic of brass, various properties of the brass. So these are the basic about the brass. Moving to the next in the series, the various types of brass are generally depending upon the percentage of copper and zinc in the alloy of copper. Copper generally brass क्या है? Copper and zinc का alloy होता है. तो copper की percentage कितनी है और zinc की percentage कितनी है? इन दोनों की percentage के basis पे हम लोगों को जो brass मिलता है वो different type के brass मिलते हैं. First brass is the low brass. Low brass is nothing but it contains 80% of copper and 20% zinc, which is generally used for the making of forming process and to create or to for the manufacturing of musical equipment. तो जो musical equipments बनाते हैं हम लोग उसमें वो लो ब्रास का बनता है जिसमें 80% कॉपर होता है 20% जिंक होता है. सेकेंड ब्रास इज कॉल्ड द रेड ब्रास. इन दिस दिस कंटेन 85% कॉपर एंड 15% जिंक एंड जनरली यूज फॉर द प्लम्बिंग पाइप. पाइप जो मैन्युफैक्चर होते हैं प्लम्बर्स में इलेक्ट्रिकल सॉकेट्स बनती हैं, रेडिएटर की कोर बनती है. रेडिएटर कहाँ यूज होता है बताओ? वेयर डू वी यूज रेडिएटर? हीट एक्सचेंजर में सर. हाँ, हीट एक्सचेंजर जो आपकी कार होती है उसमें आगे लगा रहता है रेडिएटर. हीट एक्सचेंजर प्रोसेस में. गुड. नेक्स्ट इज द व्हाइट ब्रास. व्हाइट ब्रास कंटेन्स 10% कॉपर 90% जिंक, जस्ट अपोजिट, एंड जनरली यूज फॉर द ऑर्नामेंट्स. जो आपके ऑर्नामेंट्स होते हैं उनको बनाने के लिए हम लोग व्हाइट ब्रास का यूज करते हैं. ठीक है, व्हाइट ब्रास जो होता है आपका वो ऑर्नामेंट्स आभूषण बनाने के काम में आता है. लेफ्ट नेक्स्ट इज द येलो ब्रास. येलो ब्रास कंटेन्स 60% कॉपर एंड 40% जिंक. इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया कई बार. जो रिबिट्स ट्यूब्स एंड वॉल्व स्टेम्स, जो वॉल्व होते हैं उसका जो स्टेम बना होता है ना, आप लोगों को पता है वॉल्व होता है ना इस टाइप का, इस टाइप का. तो ये जो स्टेम होता है वॉल्व का, ये बीच वाला, ये वाला पोर्शन, ये आपका येलो ब्रास है. एंड कार्ट्रेज ब्रास, लास्ट वन इज द कार्ट्रेज ब्रास. That contains 70% copper, 30% zinc and used for the cartridges, tubes and springs. अगर spring बनानी है आपको brass की तो उसके लिए आपको 70% copper होना चाहिए and it should contain 30% of zinc. So the percentage of copper and depending upon the percentage of copper and percentage of zinc, we have 5 types of brasses: low brass, red brass, yellow brass, white brass and cartridge brass. So you should know the percentage. In case of white brass, the percentage of zinc is very very high, that is 90%, while 10% we have copper. So the percentage and the application of these types of brass you should remember, okay, because it is asked. Next is the properties of brass. What are the important properties of brass? First, obviously high strength and hardness, less thermal and electrical conductivity as compared to copper, obviously. But whenever the copper has high thermal conductivity as compared to the brass. So whenever we are adding the zinc in this, thermal conductivity and electrical conductivity both going to be decreased. And next property is the high corrosion resistance. So copper have high corrosion resistance, same cases as the brass. So brass as well as copper have high corrosion resistance. That's why we generally use to create the utensils. बर्तन बनाने के काम में हम इसको यूज करते हैं. नेक्स्ट इज द नेक्स्ट अलॉय ऑफ कॉपर इज ब्रॉन्ज. ओके, ब्रॉन्ज जनरली अगर हिंदी में बात करें तो कांसा जो होता है आप लोगों का, आप लोगों ने देखा होगा कांसा बहुत तेजी से बजता है. जब ये गिरता है ना तो बहुत आवाज आती है इसमें से, कुछ ज्यादा ही खतरनाक आवाज आती है, मतलब वैसी लाउड आवाज आती है इसकी. तो घंटे जो होते हैं आप लोगों को पता होगा, बैल घंटियां जो होती है ना वो भी इसमें बनती है, ब्रॉन्ज से बनती है.
So it is the another alloy of copper and tin. Generally contains 75 to 95% of copper and 5 to 25% tin. Second is it has better mechanical properties, good corrosion properties as compared to the brass. Mechanical properties or corrosion properties दोनों इसकी अच्छी होती हैं. Next point, it can be rolled into steel. Steel sheets में हम इसको roll कर सकते हैं. We can manufacture the wires, we can manufacture the rods of ब्रॉन्ज. एंड ऑब्वियसली आप लोगों को पता है ब्रॉन्ज मेडल का नाम सुना होगा आप लोगों ने. सो ब्रॉन्ज मेडल इज ऑल्सो मेड फ्रॉम द ब्रॉन्ज विच इज एन अलॉय ऑफ कॉपर एंड टिन. नेक्स्ट इज ऑल्सो यूज टू मेक द यूटेंसिल्स, बर्तन बनाने के काम में आ जाता है. पंप लाइनिंग्स होती हैं, पंप के विशेष बुश जो होती हैं बुश बनाने के काम में आता है. बियरिंग बनाने के काम में आता है, इंपॉर्टेंट है. बियरिंग बनाने के काम में हम ब्रॉन्ज का यूज करते हैं. हाइड्रोलिक फिटिंग्स के टाइम पे भी हम लोग यूज करते हैं. वाई? बिकॉज वाटर जहां यूज होगा तो कोरोजन के चांसेस होते हैं, इसीलिए कोरोजन से बचने के लिए हम लोग ब्रॉन्ज का यूज करेंगे. यूज ब्रॉन्ज टू रिड्यूसिंग द इफेक्ट्स ऑफ. मूविंग टू द नेक्स्ट, सो दिस थिंग्स वी हैव डिस्कस द बेसिक एप्लीकेशंस, परसेंटेज एंड देन प्रॉपर्टीज एंड प्रॉपर्टीज एप्लीकेशन. दिस थिंग्स वी हैव डिस्कस टिल नाउ अबाउट द ब्रॉन्ज. नाउ मूविंग टू द डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्रॉन्ज. So the various types of bronze commercially available in the market are: number one is the phosphor bronze. Phosphor bronze, as you know, percentage of phosphorus is also added in this bronze. So, first one is the phosphor bronze. Phosphor bronze contains. So it contains 9 to 10% tin. Dekho, you should remember the percentage. That is important thing. First, you should know the name. And then 2 to 3 point about a particular type of material. Like phosphor bronze contain 9 to 10% of tin and 0.1 to 0.3% of phosphorus. And remaining percent is the copper. It has high strength, high toughness, good bearing resistance, good bearing capacity, high elasticity and high resistance to the corrosion. These are the various properties. And then application is used to make the bearings, gears, pumps parts and springs. So remember the percentage, what is the percentage, second what are the properties, third what is the applications. So these three things you have to mention whenever you are writing about any type of brasses or any type of material. Okay, teen cheeze aap logon ko likhni hai. Pehli uska thoda sa introduction, percentage kitna hai, second unka properties kya hai, and third is the application. These three things are important. Moving to the next type of bronze, that is the aluminium bronze. Obviously the name signifies that aluminium, so percentage of aluminium is also there. So it doesn't contain tin. Remember, isme tin present nahi hota. It is an alloy of 90% copper and 10% aluminium. So you have to remember the name. Aluminium bronze doesn't contain tin. Sometime a question is asked, what is the percentage of सिल्वर इन जर्मेनियम सिल्वर. ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो जर्मन जर्मन सिल्वर होता है उसमें सिल्वर कितने परसेंट होता है, परसेंटेज ऑफ सिल्वर इन जर्मन सिल्वर. एक्सक्यूज मी सर. हाँ बोलो सर, मुझे नमाज पढ़ने है तो वीडियो अटेंडेंस है कि तो मैं वीडियो उस टाइम बाउंड नहीं कर पाऊंगा, ये अलग अलग घंटा लगेगा. हाँ तो बताओ भाई कितने परसेंट होता है जर्मन सिल्वर में, सिल्वर की परसेंटेज कितनी होती है. अंकुश टेल मी द परसेंटेज ऑफ सिल्वर इन जर्मन सिल्वर. बताएंगे कि नहीं? हेलो सौरभ वर्मा, सौरभ वर्मा, सौरभ सिंघानिया, सौरभ कितने परसेंट होती है सिल्वर? यस सर, जर्मन सिल्वर में सिल्वर कितने परसेंट होता है सर? सर 92.5%. अच्छा, करीब करीब. कौन बोल रहे हैं ये साहब? कभी कभी जो हमारी नजरें होती है ना उनके आगे धोखा होता है. नाम लिखा होता है कुछ और लेकिन होता कुछ नहीं है, समझ में आ? नाम है जर्मन सिल्वर लेकिन सिल्वर इसमें 0% होती है.
सिल्वर परसेंटेज 0% सिल्वर, ठीक है। जर्मन सिल्वर में 0% सिल्वर होती है, याद रखना है, पूछा गया क्वेश्चन है, इसी भी आपको याद रखना है, यू शुड रिमेम्बर दिस वन। चलिए मूविंग टू द नेक्स्ट। सो द एल्यूमिनियम ब्रॉन्च कंटेन्स ओनली 90% कॉपर एंड 10% एल्यूमिनियम, हैव गुड स्ट्रेंथ, हाई कोरोजन रेजिस्टेंस, देखो हाई कोरोजन रेजिस्टेंस गुड स्ट्रेंथ ये हर किसी में लिखना है, एंड यूज फॉर द जनरली यूज टू मेक कंडेंसर्स, हीट एक्सचेंजर्स, गियर्स, कैम्स, रोलर्स, सो दीज आर द एप्लीकेशंस। रिमेंबर द परसेंटेज, प्रॉपर्टीज एंड एप्लीकेशन, दीज थ्री थिंग्स आर इंपॉर्टेंट वेन एवर यू आर राइटिंग द प्रॉपर्टीज और अबाउट एनी ऑफ द मटेरियल। मूविंग टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ ब्रॉन्ज इज द बेरिलियम ब्रॉन्ज एंड कंटेन्स 98% कॉपर, 2% बेरिलियम एंड जनरली हैव हाई यील्ड पॉइंट एंड फटिक प्रॉपर्टीज, एंड जनरली इट इज यूज टू बिकॉज ऑफ द हाई फटिक प्रॉपर्टीज वी यूज टू मेक द स्प्रिंग्स, वी यूज इट टू मेक द कैम्स एंड बियरिंग्स। And the next type of bronze is a silicon bronze, contains 96% copper, 3% silicon, 5.5% manganese and 0.5% iron, high strength, good toughness, used in the boilers, tubes and pumps. So generally three things you have to remember, percentage, properties and applications, ठीक है? So beryllium bronze, and after the beryllium bronze the next type of bronze available is the silicon bronze. So silicon bronze contains 96% copper, 3% silicon, 0.5% magnesium and it has high strength and toughness, no doubt it has high strength and toughness, and applications are by boilers, tubes and pumps. Remember any two to three applications, those three applications are important and those three applications are repeated again and again. Next is the manganese bronze, important, contains 55% copper, 38% zinc, 5% manganese and 2% tin, and it is generally used to make the bushes, rods, ship propellers, jo propeller shafts hoti hai, these are also made by the formed by the manganese. Next important property is the gun metal, it is asked so many times, gun metal ko kai baar pucha gaya, kai competitive exams mein pucha gaya, to iska percentage yaad rakhna hai. So gun metal, it is an alloy of copper, zinc and tin. It is an alloy of copper, zinc and tin, or sometime it is called as the admiralty gun metal. ठीक है, admiralty gun metal. दूसरा नाम भी होता है. Contains 88% copper, 10% tin and 2% zinc. And it is generally added to clean the metal and it is यूज टू इंक्रीज, जिंक जब एड कर देते हैं तो मेटल को क्लीन, जो है मेटल थोड़ा सा क्लीन हो जाता है, साथ के साथ उसकी फ्लुडिटी जो होती है, फ्लो होने की प्रॉपर्टी वो बढ़ जाती है, एंड इट इज यूज इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ नट्स, बोल्ट्स, बियरिंग्स, कास्टिंग एंड गन्स। आप लोगों को पता है जो गन होता है, गन मेटल क्यों नाम दिया गया है इसको, बिकॉज दिस मेटल इज यूज टू मेक द गन्स, ठीक है। गन मेटल किसका होता है, कॉपर, जिंक एंड टेन, कॉपर प्लस जिंक प्लस टेन, ऐसा इन तीनों का कॉम्बिनेशन होता है, अलग होता है, तो याद रखना है व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ द कॉपर, जिंक एंड टेन इन द गन मेटल्स। सो गन मेटल्स इज द मेटल विच इज यूज टू फॉर्म द गन्स, जो गन होती हैं, बंदूक होती हैं, उनको बनाने के काम में आता है। परसेंटेज पता होना चाहिए, 88% कॉपर, 10% टिन, 2% जिंक। जिंक ऐड करने से उसकी फ्लुइडिटी इंप्रूव हो जाती है, ठीक है। एंड इट इज यूज्ड टू मेक इनिशियली जब आपकी बंदूक बनती थी ना, तो वो इनिशियली आपकी गन मेटल से बनती थी, इसीलिए इसको गन मेटल नाम दिया गया। और नेक्स्ट इज द बेल मेटल, बेल, बेल क्या होता है जी, घंटी, सुना है कि नहीं? यस सर। घंटियां बनती हैं बेल मेटल की, तो याद रखना जो बेल होता है, बेल मेटल जो होता है, वो भी आपका एक तरीके से ब्रॉन्ज ही होता है, जिसमें 80% कॉपर, 20% टिन, परसेंटेज याद रखना है, पूछा गया एक बार क्वेश्चन, एंड जनरली यूज्ड इन द कास्टिंग ऑफ बेल्स, ठीक है। घंटियां जो बेल होती है, बेल की जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए, घंटियां बनाने के लिए हम लोग उसको बेल मेटल को यूज कर सकते हैं, करते हैं, दैट इज ऑल्सो टाइप ऑफ ब्रॉन्ज। सो द इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ ब्रॉन्डास, हार्ड होता है एंड गुड सरफेस वियर,
एंड इट हैज एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग प्रॉपर्टी. सो बेयरिंग को फॉर्म करने के लिए हम गियर इनका यूज करते हैं, इसको व्हाइट मेटल बोलते हैं. व्हाइट मेटल भी कभी कभी याद रखना है, व्हाइट मेटल में कितने परसेंटेज क्या होता है, ये सारी चीजें याद होनी चाहिए. एंड इट हैज बेटर कोरोजन रेजिस्टेंस देन द ब्रास. ब्रास से अच्छी कोरोजन रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी इसकी होती है ब्रॉन्ज की. ठीक है, दैट्स वाई वी यूज ब्रास इन ब्रॉन्ज इन मोस्ट ऑफ द केसेस टू मैन्युफैक्चर द बेल्स, टू मैन्युफैक्चर द गन्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा. द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी और इंपॉर्टेंट मटेरियल विच इज इंपॉर्टेंट नॉन फेरस मटेरियल इज लेड एंड विच इज डिनोटेड बाय द सिंबल Pb. एंड इट इज सॉफ्ट हैवी मटेरियल विच इज फाउंड इन द कंबाइंड स्टेट विद द सल्फाइड एंड विच इज नोन एज द गैलेना. सो ऑब्वियसली गैलेना इज द ओर ऑफ लेड. इट इज दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो आस्क्ड सो मेनी टाइम्स, बहुत कई बार पूछा गया है कि लेड का जो ओर होता है वो क्या होता है. तो लेड का ओर जो होता है वो होता है गैलेना. ठीक है, जिसका गैलेना को अगर हम बात करेंगे तो PbS होता है, लेड सल्फाइड, या फुल फॉर्म होते गैलेनाइट जिसको हम बोलते हैं. लेड सल्फाइड PbS इज द अनदर नेम इज द गैलेना. तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है व्हाट इज द ओर ऑफ लेड. अब देखो लेड जो आप लोगों को पता है कि जो लेड है वो बहुत जल्दी गल जाता है. गल जाता है कि नहीं, आप लोगों ने कास्टिंग की होगी, वर्कशॉप में कास्टिंग की होगी, तो लेड को ही हम गला देते हैं, है ना सर, मेल्टिंग पॉइंट कम होता है उसका. हाँ, मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है. और दूसरा ये भी होगा जब हम लोग यूज करते हैं उसमें क्या बोलते हैं सोल्डरिंग करते हैं, है ना, सोल्डरिंग करते हैं कि नहीं करते हैं, तो सोल्डरिंग में भी हम लोग लेड और टिन का वो यूज करते हैं मेटल, दैट इज ऑल्सो. तो नाम है लेड, लेड बोले गले ना, क्या नाम है गले ना, लेकिन बहुत जल्दी गल जाता है. तो याद रखने का तरीका है कि हाउ यू कैन रिमेम्बर द ओर ऑफ लेड. लेड जल्दी गल जाता है लेकिन नाम है इसका, इसके ओर का नाम है गलेना. तो गलेना नहीं, ये बहुत जल्दी गल जाता है. तो गलेना इज द ओर ऑफ दिस वन. एंड द अदर ओर्स ऑफ लेड्स आर एंग्लेसाइट, सेरेसाइट एंड मीमेटिसाइट, दीज आर अदर ओर्स एक्सेट्रा. लाइम, सिलिका, कोक एंड मेटेलिक आयरन आर एडेड इन टू द ओर्स टू एंड देन आफ्टर एडिंग दीज मेटल दीज एलिमेंट्स इट इज देन फीडेड टू द ब्लास्ट फर्नेस एंड दिस ओर इज गेट देन मेल्टेड एंड इम्प्योर लेड इज देन ऑब्टेन विच इज फर्दर फेड टू द रिवर्बरेटरी फर्नेस एंड टू रिड्यूस द इम्प्योरिटी. सो दिस इज अ प्रोसेस हाउ टू वी ऑब्टेन लेड फ्रॉम इट्स ओर. ठीक है, किस तरीके से ओर करेंगे, ओर से किस तरीके से हम ऑब्टेन करते हैं, तो ये एक प्रोसीजर है. यू हैव टू रिमेम्बर द प्रोसीजर, यू हैव टू रिमेम्बर द स्टेप्स, विच स्टेप इज फॉलोड बाय द विच वन. ओके, तो ये प्रोसीजर है किस किस तरीके से बनाएंगे. सबसे पहले हमारे पास ओर होगा, उस ओर में लाइम, सिलिका, कोक ऐड कर देंगे और मेटेलिक आयरन ऐड करेंगे. ऐड करने के बाद उनको ब्लास्ट फर्नेस में हम हीट करेंगे जिससे कि आपका जो ओर होता है वो मेल्ट हो जाता है और हमें इम्प्योर लेड मिलेगा. इसके बाद इस इम्प्योर लेड को दोबारा से हम रिवर्बरेटरी फर्नेस में डाल देते हैं जहां से हम उस इम्प्योरिटीज को रिमूव करने के बाद वी गेट द फाइनल लेड. अदर द प्रॉपर्टीज ऑफ लेड इज इट इज पॉइजनस मटेरियल. रिमेंबर इट इज पॉइजनस मटेरियल, डोंट ट्राई टू ईट इट. इट हैज हाई डेंसिटी बिकॉज इट इज हैवी इन द वेट, लो मेल्टिंग पॉइंट एंड इट कैन बी इजिली वेल्डेड और सोल्डर, दैट्स व्हाई इट इज यूज्ड टू मेक द सोल्डर्स एंड इट इज सॉफ्ट एंड मैलिएबल. सो दीज आर द इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ द लेड. Moving to the next in the series, also uses. Moving to the uses, applications of lead. It is used to make the bearings, storage batteries. Batteries में lead का use कर सकते हैं. Lead battery आपको पता होगा आती है market में. Making the alloys or like brass and bronze का alloy बनाने के लिए भी use करते हैं. And then linings to prevent the corrosion. Corrosion को prevent करने के लिए कभी-कभी हम लोग linings भी इसकी बना देते हैं. So this is the another one. Moving to the next in the series, next non-ferrous material in the series is the nickel. Okay, so obviously the ore of the nickel is iron sulfide and it is lustrous material. Chamak isme hoti hai, chamakta hai material. Lustral white material extracted from sulfide ores and has good corrosion resistance.
एंड टू ऑब्टेन द निकेल फर्स्ट द ओर इज रोस्टेड, ओर को हम रोस्ट करते हैं. इसके बाद लाइम स्टोन क्वार्ट्ज दीज थिंग्स आर एडेड सो दैट एट अ मिक्सचर इज फॉर्म्ड. दिस मिक्सचर इज देन मेल्टेड इन द ब्लास्ट फर्नेस. द मोल्टन मिक्सचर ऑफ दिस निकेल एंड देन कॉपर इज देन कलेक्टेड फ्रॉम द बॉटम ऑफ द फर्नेस एंड देन इट इज देन सेंड टू द बेसमर कन्वर्टर. आफ्टर द ट्रीटमेंट फ्रॉम द कन्वर्टर इट इज देन ट्रीटेड विद द सल्फ्यूरिक एसिड एंड देन फाइनली वी गेट द मेटालिक निकेल. Doesn't read more about this, but remember the name. How is it? What is the ore of it, and what are the various properties? So malleable, ductile. Melting point is 1455 degrees centigrade. Boiling point 2730 degrees centigrade. So 2730 degrees centigrade. It is ferromagnetic material, obviously. And the important properties. It is coated. For coating, we use this one for. Alloy and for manufacturing of crucible and domestic utensils we use the nickel. One question was asked, एक question भी मैं पूछ लेता हूँ आप लोगों से. वो अभी अगला वाला next material देख लेते हैं. Next non-ferrous material is the zinc. So zinc is the another material which is non-ferrous in characteristics because that doesn't contain iron as a main constituent. So the zinc is found in the nature in the combined state of zinc blend ZnS. जिसको जिंक सल्फाइड भी बोलते हैं, जिनसाइड बोलते हैं, ZnO एंड कैलामिन ZnCO3 जिंक कार्बोनेट. सो इट इज फाउंड इन द कंबाइंड स्टेट जिंक ब्लेंड जिनसाइड एंड कैलामिन. दीज आर द ओर्स ऑफ जिंक. सो टू ऑब्टेन द जिंक सम कार्बोनेसियस मटेरियल इज एडेड टू द जिंक ओर एंड देन फेड टू द इलेक्ट्रिक फर्नेस. आफ्टर फीडिंग द इम्प्योरिटीज आर रिमूव्ड एज द गैसेस एंड जिंक इज लिबरेटेड in the vapor form. It is then evaporated. These vapors are then condensed to get the metallic zinc. So yeah, yeah, is tarike se jo bhi iska ore hota hai us ore ko hum kya karte hain, heat up karte hain jisse ki wo vapor form mein convert ho jata hai. Vapor form mein convert hone ke baad usko hum condense kar lete hain and finally we will be getting the metallic zinc. Properties are bluish in the color. Melting point is 19.5 degree centigrade kam hai. High resistance to the atmospheric corrosion and it is electropositive characteristics. Properties of zinc are, it is generally used to for the production of alloy, copper alloy you know, that is bronze, brass ko form karne mein iska use hota hai and production of alloys, electric cells for galvanization, important hai. Aap logon ne naam suna hoga GI sheet ka, suna hai ki nahi suna hai, GI sheet, have you ever heard? About this term GI sheet. Yes sir. क्या होती है GI sheet का नाम full form पता है? Sir full form मतलब वो होती है galvanized sheet होती है sir वो. Galvanized iron sheet होती है. संदूक आप लोगों ने देखा होगा संदूक बनते हैं इसके है ना? Yes sir और जो टीन आती है टीन शेड आते हैं टीन yes, sir. तो उसमें जिंक की कोटिंग होती है ये पूछा गया है क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि जो जिंक गैल्वनाइज्ड आयरन की शीट होती है उसमें किस मटेरियल की कोटिंग होती है तो रिमेम्बर इट इज द कोटिंग ऑफ जिंक है ना. गैल्वनाइज्ड में जी आ रहा है तो जिंक से याद रखना है आपको ठीक है. टू प्रोटेक्ट कवरिंग कोटिंग एंड स्टैम्पिंग एंड डाई कास्टिंग में इसका यूज होता है. इसके बाद जो अगला मटेरियल है वो टिन है. तो टिन इज नॉन टॉक्सिक शाइनिंग व्हाइट मेटल एंड जनरली ऑब्टेन फ्रॉम टिन स्टोन. टिन स्टोन इज द ओर SnO2. इसका एक और नाम इज टैनिक ऑक्साइड और कैसिटेराइट ठीक है. तो जब टिन का जो ओर होता है उस ओर से हम लोग टिन को एक्सट्रैक्ट करने के लिए इसको सबसे पहले क्रश करते हैं. क्रश करने के बाद इसको वॉश करते हैं और इसके बाद एक ऑपरेशन होता है कैल्सिनेशन. कैल्सिनेशन ऑपरेशन होगा. कैल्सिनेशन में कुछ नहीं है मटेरियल को आप लोग हीट करते हैं एक रिक्वायर्ड टेम्परेचर पर और इसके बाद इसकी स्मेल्टिंग होती है इन द फर्नेस एंड देन वी एड द कोल इन टू इट एंड देन कोल एंड सैंड जब ये दोनों को ऐड कर देंगे और इसके बाद इसको क्रूटिन हम लोगों को ऑब्टेन होगा. दिस क्रूटिन इज देन रीमेल्टेड एंड देन रिफाइंड अगेन इन द रिवर्बरेटरी फर्नेस सो दैट वी फॉर्म द प्योर टिन ओके एंड देन इट इज फाइनली रिफाइंड बाय इलेक्ट्रोलिटिक डिपोजिशन मेथड टू ऑब्टेन द हाईली प्योर टिन. सो प्रॉपर्टीज ऑफ टिन इट इज लो मेल्टिंग पॉइंट 232 डिग्री सेंटीग्रेड राउंड एंड बॉइलिंग पॉइंट इज वेरी 2260 डिग्री सेंटीग्रेड. It has high ductility and good corrosion resistance, good resistance to the acid attack and application. It is used for the coating of other material. It is used for making the alloying element in the solder, bronze, bell metal, etc. And it is in the making of the foil of moisture proof packing. So moisture proof packing hoti hai.
तो मॉइस्चर प्रूफ पैकिंग बनाने के लिए भी हम लोग टिन का यूज करते हैं, तो इनके एप्लीकेशंस पता होने चाहिए आप लोगों को। सो टिन बेस अलॉय अगर हम बात करेंगे, टिन बेस अलॉय की अगर हम बात करें, तो टिन बेस अलॉय में सबसे पहले जो मटेरियल हमारा आता है वो साइड में लिखता है, यू कैन सी टिन बेस अलॉय इज द बेबिट मटेरियल। बेबिट मटेरियल परसेंटेज रिमेंबर 88% टिन होता है बेबिट मटेरियल के अंदर, और 8% आपका बेबिट, टी आई लिखा है ना, बेबिट में क्या आ रहा है याद रखने का तरीका, किसका अलॉय बेबिट मटेरियल, टी आई आ रहा है ना, टी आई, तो टी आई किस में आता है, टिन में आता है, तो टिन का अलॉय है, टिन में अलॉय होते हैं ना। बेबिट मटेरियल जो होते हैं आपके वो बियरिंग्स बनाने के काम में आते हैं, व्हाइट मेटल होते हैं एक तरीके से, बियरिंग बनाने के काम में आते हैं ना बेबिट मटेरियल। सो रिमेंबर 88% टिन, 8% इसका इसमें एंटीमनी होता है, 4% कॉपर होता है इसके अंदर जो कि बियरिंग बनाने के काम में आता है। इट इज एन अलॉय विच जनरली lead and tin and used predominantly are designed as a white metal bearing alloys. Obviously bearings बनाने के काम में हम इसको use करते हैं, white metal bearing material के लिए, ठीक है। Babbitt materials bearing बनाने के काम में आते हैं जो कि tin base alloy होते हैं, और एक तरीके से white metal भी हम इनको बोलते हैं, ठीक है। तो ये वाली क्लास हम लोग यहीं फिनिश करते हैं, आप लोगों के नॉन फेरस मटेरियल फिनिश हो चुके हैं, तो अगली जो क्लास होगी अगली क्लास में देखते हैं हम लोगों को क्या पढ़ाना होता है। जनरली पहले मैं सोच रहा हूँ कि आप लोगों को ट्रिपल टी डायग्राम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर दे।